तो जी दोस्तों, मैंने अभी रिसेंटली ख़रीदा था अपना Lenovo Log i5 12th जनरेशन HX प्रोसेसर वाला, जिसमें मैंने 1 TB SSD बढ़ाई थी। और भाई तुम्हें मैं दिखाता हूँ कि कैसे मैं इसमें, ये देखो आवाज़ आनी बंद हो गई है, गाना चल रहा है गुरु रंधावा का सेकेनी। यहाँ पे आप तुम देखोगे मैंने इसकी वॉइस फुल कर दी है, तुमको लगेगा कहीं वॉइस फुल नहीं है। यहाँ पे भी दिखाता हूँ तुम्हें, वॉइस फुल है, ये देखो फुल है, बंद किया फिर खोल दिया, आवाज़ आ रही नहीं आ रही। तुम्हें यहाँ पे साउंड में भी दिखा देता हूँ भाई, यहाँ पे भी तुम लोग कहोगे नहीं तो भाई तू झूठ बोल रहा है, तो यहाँ पे भी ये देखो जी, ये देखो दोनों चीज़ चल रही है बट आवाज़ नहीं आ रही। अभी तुम कहोगे भाई क्या पता इसी में आवाज़ ना आ रही हो, ये बंद कर देते हैं अब जी। अब जी यहाँ पे वीडियो खोल लेते हैं, ये देखो जी यहाँ पे भी सेम सिचुएशन है, वीडियो चल रही है पर गाने की आवाज़ नहीं है दूर दूर तक। यहाँ पे तुम कहोगे तुमने कुछ लगा रखा है, ये जी ऑक्स, ये जी ऑक्स भी नहीं लगा रखी है, ठीक है। अब इसको लेके जाएंगे सर्विस सेंटर कल, और फिर देखेंगे उसके बाद कि भाई क्या सिचुएशन है इसकी, क्या होता है इसका, ठीक होता है नहीं होता है और क्या प्रॉब्लम। Lenovo Log अभी खरीदा है भाई 22 अक्टूबर 2025 को, और आज है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ 3 दिसंबर 2025 रात को 8:42 पर, और तुम्हें वीडियो मिल जाएगी अराउंड 43-44 मिनट पे। यस, थोड़ा सा ये हमने इसके ऊपर काम करवाया था। यस, अब देखते हैं, देखने वाली बात यह है कि भाई कब तक ठीक होता है, और फिर ये देखते हैं कि भाई क्या सिचुएशन होती है, कैसा होता है। अभी सर्विस सेंटर जाके पता लग गया, कल लेके जाएंगे इसे सर्विस सेंटर, फिर दिखाएंगे उसके बाद की सिचुएशन क्या होती है, ठीक है। अब देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, हार्डवेयर प्रॉब्लम है, सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम, क्या ऐसी प्रॉब्लम है जो 1.5 महीने के अंदर इसकी लंका लग गई, पता नहीं भाई क्या है। छे मत लेना भाई, अगर लेना हो किसी को तो Lenovo Log।